जय हिंद। नमस्कार, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल टीचर अलाहाबादी। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे विद्यार्थी, हमेशा की तरह आज हम लेके हाजिर है एक नया इंग्लिश सीखने का वीडियो, जिसमें आज हम जानेंगे आटे के इंग्लिश में क्या कहते हैं। और भी इंग्लिश के वर्ड सीखने के लिए डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है जिसका नाम है इजी इंग्लिश। आप वहां पे जाके और भी ढेर सारी वस्तुओं के नाम इंग्लिश में सीख सकते हैं, वो भी रियल वस्तुओं के माध्यम से। तो चलिए बिना देरी के आज हम बात करते हैं आटे को इंग्लिश में क्या कहते हैं। मैं आपको बताऊं, इसके पहले मैं आपको ओरिजिनल आटा दिखा देता हूं, क्योंकि हमारा उद्देश्य आपको सिखाना है, रटाना नहीं। वेट फॉर अ सेकेंड, यू कैन सी हियर, यह है रियल का आटा। देखिए भाई, यह है रियल का आटा है। अब हम जानते हैं इसे इंग्लिश में क्या कहते हैं। मैं इसको रख देता हूं। चलिए अब हम जानते हैं आटे को इंग्लिश में क्या कहते हैं। तो थोड़ा बोर्ड पे ध्यान दे लीजिए आप, FLOUR, इसे पढ़ते हैं फ्लावा। फ्लावा में होता है आटा या पिसान। कुछ लोग इसे बेटा फ्लावर भी पढ़ते हैं, जो कि ज्यादा सही प्रोनाउंसिएशन नहीं है, क्योंकि अकॉर्डिंग टू ब्रिटिश इंग्लिश इसे फ्लावा ही पढ़ते हैं। FLOUR, फ्लावा में से होता है आटा या पिसान, क्योंकि आटे को पिसान भी कहते हैं, है ना। अब एक वर्ड यहाँ पे बगल में लिखा गया, आप देखिए FLOOR, इसे पढ़ते हैं फ्लोर। फ्लोर मीन्स होता है फर्श, गृहतल या मंजिल। कहते नहीं कि आपका मकान कितने मंजिल का है, कितने फ्लोर का है, ठीक है। इन दोनों वर्ड्स में बस थोड़ा सा डिफरेंस आप देख सकते हैं। FLOUR है यहाँ पे FLOOR है, यहाँ पे U की जगह यहाँ पे O हो गया है, बस जरा सा अंतर, पूरा का पूरा मतलब चेंज हो गया। तो फ्लावर मीन्स होता है आटा या पिसान, और फ्लोर मीन्स होता है फर्श, गृहतल या मंजिल। आई होप आपको यह छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा। तो ऐसे ही बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब कर सकते हो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर सकते हैं, और फिर फ्रेंड के साथ इसे शेयर भी कर सकते हैं। बहुत जल्द इस चैनल पे क्लास 1 to 10 NCERT CBSE बोर्ड के सभी सब्जेक्ट की वीडियो अपलोड की जाएंगी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कर्म पथ पे आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत, टेक केयर, बाय बाय।